लेकिन इससे पहले हम आगे बढ़ें, तुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है क्या? तुझे मुझको देखकर डर नहीं लग रहा? हम्म, क्या तू नहीं जानता तू किससे बात कर रहा है? क्या ये सही नहीं है? इसमें क्या अजीब बात है? क्या ये जानना जरूरी है कि तुम कौन हो? अगर मैं तुम्हारे बारे में जानता भी हूँ तो क्या हुआ? मैं डर, विनाश और भय का एक प्रतीक हूँ। जो भी मेरे सामने लड़ेगा मैं उसे मार दूंगा। क्या तुम साबित कर सकते हो तुमने पहले वाले राक्षस को भी मारा था? ठीक है। एक हमला। मुझे लगता है मुझे मजा आएगा। ओए, ये टकला वहां कैसे पहुंचा? の野郎。殴る。